नमस्कार। कल्पनास फिटनेस शैली में आपका स्वागत है। मैं कल्पना राठौड़, एक्यूप्रेशर एक्यूपंक्चर थेरेपिस्ट, डिप्लोमा इन अल्टरनेटिव मेडिसिन। सर्दी, खांसी, कफ की प्रॉब्लम, कई बार ऐसा होता है कि जैसे ही मौसम परिवर्तित होता है हमें सर्दी खांसी होने लगती है और कुछ लोगों को तो यह प्रॉब्लम बढ़ते बढ़ते अस्थमा में परिवर्तित हो जाती है। और जिन लोगों को सीजनल या एलर्जिक अस्थमा होता है उसके लिए भी आज जो मैं एक एक्यूप्रेशर का पॉइंट बताऊंगी, बहुत ही इतना अच्छे रिजल्ट यह पॉइंट देता है। और साथ ही कुछ एक ऐसे मसाज की टेक्निक आपको बताऊंगी कि कहाँ आपको और किस ऑयल से मसाज करना है। और उसके साथ ही साथ एक छोटा सा घरेलू उपाय कर लीजिए, फिर देखिए। और सर्दी खांसी का मेन रीज़न कई बार यह होता है कि यदि आपको कॉन्स्टिपेशन होता है, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम गड़बड़ हुआ कि आपको सर्दी खांसी और अस्थमा की प्रॉब्लम हो जाती है, तो आपको अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को भी कैसे मेंटेन करना है वह भी मैं आज इस वीडियो के द्वारा बताऊंगी। सबसे पहले तो हम एक आसान एक्यूप्रेशर का इफेक्टिव पॉइंट जान लेते हैं। और यह पॉइंट हमारे दोनों हथेली में होता है और अंगूठे के नीचे यह जो दूसरी लाइन खत्म होती है उसके बाद यहाँ पर यह दोनों हाथों में स्थित होता है। और इसे कैसे आप इजीली प्रेस कर सकते हैं कि आप प्रॉपर पॉइंट यदि लोकेट नहीं कर पा रहे हैं तो डोंट वरी, आप कोई भी एक ऑयल ले लीजिए और इस तरह हथेली को अपोजिट डायरेक्शन में रख कर ऐसे आपको प्रेशर देना है। जब भी आप प्रेशर देते हैं तो एक बार में 3 से 4 मिनट के लिए कम से कम इसे प्रेशर दें और दिन में इसे 3 से 4 बार अवश्य इस प्रेशर को देना है, ताकि आपके फेफड़े हैं वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग, वहाँ प्रॉपर ऑक्सीजन लेवल आपका बढ़ेगा और आपको बहुत ही अधिक रिलीफ मिलेगा। इसके साथ ही साथ दूसरा एक उपाय कि आप सरसों का तेल थोड़ा ले लीजिए और उसे हल्का कुनकुना कर लीजिए। उसमें थोड़ा कपूर, यदि आप 2 से 3 चम्मच सरसों का तेल लेते हैं तो उसमें 2 से 3 चुटकी आपको कपूर को पीस कर उसमें डाल देना है और उस ऑयल से छाती में बहुत अच्छी तरह से जेंटली आपको ऐसे मसाज करना है। जैसे जैसे आप मसाज करेंगे फिर देखिए कितना आपको रिलीफ लगेगा। इसके साथ तीसरा और बहुत ही एक छोटा सा लेकिन बहुत ही इफ़ेक्टिव उपाय है। आपको आधा कप हल्का कुनकुना पानी ले लेना है और उसमें 2 से 3 चुटकी फिटकरी की डाल दीजिए और मिलाकर उसे सुबह खाली पेट ले लीजिए और एक बार रात में फिर आपको इस पानी को लेना है। 3 से 4 घुट एटलीस्ट पानी होना चाहिए। इस 3 उपाय के साथ ही साथ जो कि आपको डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छा रखना है, तो उसके लिए आपको 25 से 30 दाने किशमिश के खूब चबा चबा कर रात में सोने से पहले एक बार जरूर लें। और यदि आप बड़े हैं तो दिन में 2 बार इस किशमिश को लेना चाहिए, जिससे आपके डाइजेस्टिव सिस्टम भी ठीक होगा, साथ ही साथ आपका हीमोग्लोबिन लेवल भी इम्प्रूव होगा। और ग्रीन वेजिटेबल आपको बहुत अधिक अपने भोजन में शामिल कर लेना चाहिए। उसके साथ ही साथ आपको पानी पीने पर भी ध्यान रखना है और जब भी आप पानी पीते हैं आप हल्का कुनकुना करके पानी पीजिए। फिर देखिए कैसे आपके सर्दी खांसी अस्थमा की प्रॉब्लम ऐसे दूर हो जाएगी और आपके फेफड़े स्ट्रॉन्ग और मजबूत हो जाएंगे। उपाय बहुत ही आसान है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, क्योंकि इस समय सभी जानते हैं कि सभी लोग चाहते हैं कि उसका ऑक्सीजन लेवल मेंटेन रहे, उसके फेफड़े स्ट्रांग रहें। तो यह छोटे छोटे उपाय कर लीजिए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें, इसी शुभकामना के साथ फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।